स्वागत है आपका। आज हम एक और नया वीडियो लेके आए हैं आपके सामने। आज हमारे पास डेल का लैपटॉप आया है। इसमें हम 512 GB की SSD SATA को अपग्रेड करेंगे, तो वीडियो बड़ा ही मज़ेदार होने वाला है, तो वीडियो को पूरा का पूरा देखिए। तो फ्रेंड्स, यह है डेल का लैपटॉप। आज हम इसकी हार्ड डिस्क को अपग्रेड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी बैक पैनल को ओपन करेंगे। तो सबसे पहले इसकी बैटरी को रिमूव करेंगे। इसके बाद इसके सारे स्क्रू को हम यहाँ से निकाल लेंगे एक एक करके। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा का पूरा देखिए। वीडियो बड़ा ही मज़ेदार होने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और अच्छा लगे तो वीडियो में हमें कमेंट कीजिए। अब हम इसकी ये है DVD राइटर को अब हम निकाल लेंगे। तो इसके बाद हम इसके कवर को भी यहाँ से हटा देंगे, अच्छी तरह से निकालेंगे, ये क्रैक ना हो जाए इस तरह से। तो ये इसकी बैक साइड निकल गई है और इसके अब हम हार्ड डिस्क को अपग्रेड करेंगे, क्योंकि इसमें SATA हार्ड डिस्क लगी हुई है। तो इसकी जगह पे हम यहाँ पे नई SSD इरविन कंपनी की 512 GB की SATA SSD को इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हमें हार्ड डिस्क निकालने के लिए इसके जो 4 स्क्रू है उसको निकालने पड़ेंगे। इसके बाद हम इसकी हार्ड डिस्क को अच्छी तरह से सोच समझ के निकालेंगे, क्योंकि यह डैमेज ना हो जाए। हार्ड डिस्क निकल गई और इसकी जगह पे हम ये नई वाली हार्ड डिस्क को इंस्टॉल करेंगे।
तो ये 512 GB की SSD 2.5 SSD SATA को हमने इसकी केसिंग में अच्छी तरह से लगा दिया और इसको अब हम यहाँ पे कनेक्ट करके देखते हैं। इसमें हम केबल अच्छी तरह से केबल लगा देंगे और इसके हम चारों के चारों स्क्रू को भी अच्छी तरह से इसमें लगा देंगे। तो अब हमने इसमें हार्ड डिस्क लगा दिया। अब हम इसके बैक कवर को अच्छी तरह से इसमें लगा देंगे और अच्छी तरह से लगा देने के बाद हम इसमें अब स्क्रू लगा देंगे। जो हमने इसके बैक पैनल को निकालने के लिए खोले थे वो स्क्रू इसमें अब लगा देंगे। और ये यहाँ पे हम इसकी बैटरी को भी लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, तो ये था डेल लैपटॉप ने हमें 512 GB SSD SATA 2.0 अपग्रेड किया। इसका ये वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो को कमेंट करना मत भूलिएगा।